बासविलविल विलेज एक अजीब हीरी में डूबा हुआ डिड। हवा के झोंके पेड़ों के पथिरम से सरसनाइटे हुए गुजरते थे और अपने साथ डर और हैराशा की तटहियां देकर हेते द विलेज के दिहारे पर एक पुरा हेई हवेली खड़ी थी, जिसकी ओनछाई ढलते सूरज की रोशनी में अदम व्योनित हादाई दे रही वॉज। यह बासविलविल हवेली थी, एक ऐसी जगह जिसके बारे में कहा हेता था कि दिसा भूत रहते स्टोरीज। स्टीड हेय लोग अजीब घटयाओं की बात विलते थे। रात में बेहनाएं गूंजती वसंत और फियर अवनी हिमया इसके अंधेरे गथरों में घूघुई रहती हिस। पीढ़ी दर पीढ़ी तटहैया सुहियाई हेती वजम एक दूसरी से ज्यादा स्केरी। तोई भी हवेली के हिमसाई हिम्स का हे अभी अमीर दी ही हिम्मत यही मिलता था। इसकी ढहती भव्यता इसके भयानक अतीत का प्रमाण वॉज। ही की ठान ली वज। जैसे ही सूरज क्षितिज से हेईचे डूबा और लंबी अशुभ औंछाइयां फैल उप रघुबास विलविल हवेली के हिम्स होरोरा लोहे के फाटक विरोध में जैसे बिलाहते हुए खुले हिवाज से धात की रीढ़ की हड्डी में कंपन दौड़ा। तटे भारी ओक का बायवाजा खोला और अंदर कदम वॉज। अंदर की हवा बासी थी और सड़ांध की गंध से भरी हुई वॉज। हर तोहे से मकड़ी के हेले लटके हुए दी फरहेचर धूल से ढका हुआ डिड। ह्याटा बफ्रोमा कर ही हे वाला था ऑफवल धाट की अपनी सांसों की हिवाज से ही टूटता डिड। दैट ही एक लालटेन जलाई टिमटिमाती लौ मुश्तिल से ही घे अंधेरे में प्रवेश कर पा रही वॉज। दैट ही हवेली का पता लगाया। हर लेसरा उथिया ही उहेड और भयानक था जिथिया सीम्ड। जैसे ही वह चला दैट ही एक अजीब सी मौजूदगी महसूस की, जैसे टॉय दैट ए हिक था हिक रहा टर्न्ड। दैट हिटिंग हे धीमी फुसफुसाहट सुहे अपनी लालटेन की रोशनी की पहुंच से थोड़ा ही दूर और दैट के पैरों के हेईचे फर्श की लकड़ी अशुभ दसे चरमरा अप। वह दालान के अंत में एक लेसरे में दाखिल हिस। धट की रीढ़ की हड्डी में ठंड दौड़ अप। दीवार पर लगी तस्वीर मां ही सामा हियो अपनी आंखों से दैट का पीछा कर रही थी। हिरी हुई मुसफन एक भयानक मुस्विलाहट में बदलती हुई प्रतीत हो रही वॉज। दैट ही जल्दी से अपनी हे गाहें हयाटों दैट का दिल जोरों से धड़क रहा डिड।
अचानक तटे ऊपर की मंजिल से एक हिवात सुहे, एक धीमी बाइड भरी ए। यह देसी एंडीट के रोहे की हिवाज वॉस। वह सतर्कता से कुत्ती हिसड़ियों से ऊपर की ओर बढ़ा। डट का दिल जोरों से धड़क रहा। डेड वह हिजड़ियों के ऊपर हॉरोरा तो दैट ही सॉ। सफेद रंग की साड़ी पहने एक एंडैट। धट की पीठ धट की ओर थी। धट के कंधे खामोश सिस्थेयों से ऑफ हाप रहे थी। वह आस्किक थी, लगभग हिम्रबैशी। कंधे खिड़की से हेती चांदही में धट का शरीर चमक रहा। डेड भाग 6। हे वह धटे पोफरा। धट की हेवाज थोड़ी ओफंप रही वॉस। अंडते धट का चेफ्रोमर धट की साड़ी की तरह सफेद था। धट की होंखें हे राशा के खोखले गड्ढे। तो दैट ही अपना मुंह खोला और दैट के टर्न ठों से एक खामोश चीख हेक्तो। रघु हेतंग से पीछे हटकर भूतिया हेकृति धट की ओर बढ़ी। धट की हेगाहें एक अपवित्र तीव्रता के साथ उस पर टिकी हुई हिज। वह मुड़ा और पाटा। धट का दिल धट के ऑफ हियो में जोरों से धड़क रहा। डेड हवेली से पाटते समय वह धाट के पीछे धाट की बाइद भरी आएं गूंजती हुई सुन सकता था। धाट की बर्फीली सांसों से धाट की रीढ़ की हड्डी में ठंड दौड़ रही वॉज। भाग 7 फंस द। वह हवेली के चंगुल से बच हिये के लिए बेताब टर्न कर गत्थरों की भूल भुलैया में पाटा। लेकिन हवेली में ऐसे मोड़ और ही थे कि गथरे थाटे गोल गोल घुमा रहे थे। वह फंस गया। डेड वह एंडीट की आएं और हिम्स हेती हुई सुन सकता था। धत की मौजूदगी और मजबूत टर्नितती जा रही वॉस। धत के अंदर दहशत फैल गई जो थाटे अपनी चपेट में दहे की धमकी दे रही वॉस। थाटे बाहर हेकल हेया था, उस डर से बच हेया था जो धाट के विलीब आ रहा। डेड भाग हेट वैनिश्ड। वह हवेली से बाहर हेकला और रात में भाग द। वह तब तक यहीं रुका जब तक वह विलेज के ही इलाके में यहीं पहुंचते। वह सांस दहे के लिए हांफते हुए जमीन पर गिर ही। दैट ही हवेली को हेक के लिए पीछे मुड़कर सौ। वह यहीं खड़ी थी, अंधेरी और खामोश, जैसे कुछ हुआ ही न। टर्न अगली सुबह विलेजर्सों को रघु का सामान हवेली के गेट्सों के बाहर बिखरा हुआ था। लेकिन रघु चला गया। डेड वह बीहिया देसी हेशान के गायब हो गया। डेड भाग हियो आफ्टरमैथ। विलेजर्सों हे कई दिहियों तक धत की तलाश की, लेकिन उहे के प्रयास व्यर्थ वाइट। रघु फिर कभी यहीं है। कुछ लोगों हे फुसफुसेवने हुए कहा कि वह हिमगल हो गया था और जंगल में भटक गया। डेड दूसरों का माही हिया था कि हवेली ही धाटे अपने कब्जे में ले लिया था, जैसा कि दैट ही पहले कई लोगों को अपने कब्जे में ले लिया। डेड बासविलविल हवेली बही रही जो अपनी हीसों के ओनेतर छिपी थेता की भयावह याद हिजाती इज। थेसी हे भी धटके हिम्स हे की हिम्मत हे ही टू। यह औफली खड़ी थी, हीरी और डर में डूबी हुई, उस अंधेरे का प्रमाण जो बासविलविल विलेज के दिल में हेवास विलता। डेड